अरे गलाबो, देख कौन आया है। शहर से मेरा दोस्त आया है। दोस्त तो ऐसे कर, दो गिलास और ठंडा पानी लेके आ जल्दी से। अभी लाई जी। और सुना मटरू, शहर में तेरी पढ़ाई तो ठीक चल रही है ना? हाँ दोस्त, एकदम मस्त चल रही है। पर मैं तुझसे नाराज हूँ यार। मगर क्यों यार, मैंने ऐसा क्या कर दिया? तूने चुपके से शादी कर ली और मुझे बताया तक नहीं। पानी चल मटरू यार, सॉरी। और बता, तेरा क्या रहा? तेरी उस लड़की से शादी हुई या नहीं, जिसका जिक्र तू हमेशा मेरे सामने किया करता था? पर मिलवाया तो तूने भी नहीं मुझे कभी उससे। नाराज तो मैं भी हूँ तेरे से मेरे यार। दोस्त, वो लड़की धोखेबाज निकली यार। उसने शादी कर ली, साथ जीने मरने की कसमें खाने वाली, एक दिन में बदल गई। उसका तू मेरे सामने जिक्र मत कर यार, दिल को चोट लगती है। मटरू यार, मैं सिर्फ 10 मिनट में आया। खेत में बिजली वाले आए हैं, मैं उनसे मिलकर आता हूँ। तू इतने अपनी भाभी से गप्पे शप्पे मार। गुलाबो, तुमने मुझे धोखा क्यों दिया यार? तुम्हें पता है मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। तुमने मुझे छोड़ के दूसरे से शादी कर ली। मटरू, मेरी मजबूरी थी। अब तुम मुझे भूल जाओ। मेरे पति ही अब मेरे लिए भगवान है। क्या कहा, तुम्हें भूल जाऊं? ऐसा नहीं हो सकता गुलाबो। तुम सिर्फ मेरी थी और मेरी ही रहोगी, चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। ये क्या बकवास कर रहे हो मटरू? तुम्हें पता नहीं कि मेरी शादी हो चुकी है। मैं शादीशुदा हूँ। अब मैं तेरे हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज मेरी शादीशुदा जिंदगी में ना अब जहर मत घोलो। क्या कहा, तुम्हें भूल जाऊं? तुम्हें? ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता गुलाबो। गुलाबो, तुम्हें तो मुझसे शादी करनी पड़ेगी। मुझसे प्यार से मानोगी तो ठीक है, वरना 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 क्या कर लोगे तुम? क्या कर लूंगा मैं बहुत कमीना इंसान हूं गुलाबो, बहुत कमीना। तुम्हें याद है अपने दोनों की वो फोटो? वही फोटो। हाँ, वो तुम्हारे पति और मेरे दोस्त को मैं दिखा दूंगा। देखो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, तुम्हारे पैर पकड़ती हूँ। प्लीज, क्यों मेरी जिंदगी बर्बाद करने पे तुले हुए हो? मेरी शादीशुदा जिंदगी को नरक मत बनाओ, प्लीज। अरे, मैं तुम्हारी शादीशुदा जिंदगी को नरक नहीं बनाऊंगा। ये तुम क्या बकवास कर रहे हो? ये नहीं हो सकता मटरू। तुम समझते क्यों नहीं, मैं शादीशुदा हूं, मेरा पति है। अरे, जब तुम्हारा पति नहीं रहेगा तो तुम शादीशुदा कैसे रहोगी? तुम तो विधवा हो जाओगी ना, विधवा। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? आखिर कहना क्या चाहते हो? आवाज ऊंची नहीं गुलाबो, ऊंची नहीं। मेरे सामने ऊंची आवाज में बात मत करो तुम। और वैसे भी तुम्हें अच्छे से पता है कि मैं तुम्हें कितना चाहता हूं। तुम्हें खुद से दूर होते नहीं देख सकता मैं। और अब मैं क्या करूंगा तुम सोच भी नहीं सकती। अब मैं तुम्हें तुम्हारे पति से हमेशा के लिए दूर कर दूंगा, यानी कि उसका मर्डर। तू ऐसा नहीं कर सकता। अरे कुछ तो रहम कर, वो तेरा भाई जैसा दोस्त है। मैं तुझे ऐसा नहीं करने दूंगी।
गुलाबो, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तुम्हें पता है मैं कितना कमीना इंसान हूँ। गुलाबो, तुम्हारे तो पर मैं वैसे ही काट चुका हूँ। देख, इस मोबाइल में सब कुछ कैद है, हमारी फोटोज, रिकॉर्डिंग, सब कुछ। अब तो तू बस तमाशा देख, और अगर तूने बीच में टांग अड़ाई तो देख मैं क्या करता। वो देख, तेरे पति देव जी आ रहे हैं, नीचे बैठ। अरे सॉरी यार, कुछ ज्यादा ही टाइम लग गया। और सुना, तेरी भाभी तो पसंद आई ना तुझे? अरे दोस्त, भाभी तो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी। ऐसी पत्नी तो किस्मत वालों को मिलती है यार, ये तो देवी है देवी। अरे दोस्त, तू मुझे शादी की पार्टी नहीं देगा क्या? अरे क्यों नहीं यार, बोल क्या खाना है तुझे? अरे पंदू, खाना नहीं यार, मुझे तो पीना है, और इतना पीना है तू पूछ मत। अरे रुक, फिर मैं अभी लेकर आता हूँ। मटरू, मैं तेरे हाथ जोड़ती हूँ, तुम यहाँ से चले जाओ प्लीज, इन्हें कुछ मत करना। चुप, ये मोबाइल नहीं दिख रहा तुझे? तू तो सिर्फ तमाशा देख, बस तमाशा। ले यार, तू रज के पी, दारू की बात मत करना, दारू और आ जाएगी। तू पैग बना। ओहो, मैं पानी लाना तो भूल ही गया, मैं अभी लेकर आया, तू पैग बना। पानी डाल पैग में और खूब एंजॉय करेंगे दोनों भाई। ले मेरे दोस्त। Cheers. अरे छोड़ इसे, अभी कुछ नहीं हुआ, जो अब होगा वो तू देख आराम से। अरे क्या कर रहे हो, छोड़ो इन्हें, ऐसे तो ये मर जाएंगे, छोड़ो। अरे तो उधर चल, तुझे पता नहीं मैं इसे मुक्ति दे रहा हूँ, बस तू देख। गुलाबो, मुझे माफ कर, मेरा दम घुट रहा है गुलाबो। नीच इंसान, दोस्ती के नाम पे कलंक है तो कलंक। तूने मेरी मजबूरी का फायदा उठाना चाह, क्या कहा, मेरी फोटो वायरल करेगा, कर दे वायरल। तूने मेरे पति को मारना चाह, हरामखोर। तूने एक बार भी पूछा कि मेरी मजबूरी क्या थी, किस मजबूरी में मुझे शादी करनी पड़ी। हेलो पुलिस स्टेशन।